ये किस्सा मेरे बचपन से चला आ रहा है, पर अब बात कुछ अलग है। अब मैं समझने लगा हूँ कि वो हमेशा मेरे पास आती है और कुछ माह में छोड़ भी जाती है। कभी मैं उससे रूठ के घर से बाहर नहीं निकलता और कभी वो रूठ के मुझे घर से बाहर बुला के खुद धोखा दे जाती है। जब एक दूसरे के रूठने के बाद मैं बाहर निकलता हूँ, तब उसके साथ होते हुए खुद को छाते में ऐसे छुपा लेता हूँ कि उसको छूने तक नहीं देता। और तब जो उसका गुस्सा होता है, जैसे वो खुद में से ही बिजली बनकर मेरे सामने एक रौद्र रूप ले रही हो। और जब वो रूप सामने आता है, मानो जैसे बादल उसके गुलाम बनकर गुर्राते हुए सूरज को ढकते हुए अंधकार फैला के बिजली गिरा के उसी बिजली में मुझे सिर्फ उसकी तस्वीर दिखाती है। और तब मैं नहीं रहता, मैं उसका हो जाता हूँ। सारे पर्दे हटा के, सारे फासले हटा के मैं उससे मिलता हूँ। जैसे ही वो मुझे छूती है, मानो जैसे पागल आशिक की तरह मुझ में समा जाती है और मैं उसमें। और इस बात की प्रकृति पे ऐसी असर होती है जैसे मिट्टी की खुशबू का इत्र महकने लगता है। बादलों के ढोल बज रहे हैं, बिजली खुद जल के हमें सलामी दे रही है, पेड़ पौधे जैसे नए रूप रंग में जश्न मना रहे हैं, छोटे बड़े हर जीव जंतु शोर मचा के मजे ले रहे हैं, और पंछी तो चिल्ला चिल्ला के मुझसे जलन जता रहे हैं। और हम तो बस खोए हुए हैं एक दूसरे में। जोर शोर के आवाज में एक ऐसा सन्नाटा हो जाता है, और उसी सन्नाटे में हम एक दूसरे को महसूस करते हैं, एक दूसरे की धड़कन सुनते हैं, माफ़ी मांगते हैं, इश्क करते हैं, एक दूसरे में इतने खो जाते हैं, इतने भीग जाते हैं कि खुशी के आंसू तक नहीं दिखते। और फिर हम फिर से वादे करते हैं। 4 माह जिंदगी जीता हूँ और फिर एक अटूट विश्वास के साथ इंतज़ार करता हूँ। और तब तक मैं स्नानागार में फव्वारे के नीचे खड़े रह के उसे धोखा तो नहीं देता, पर उसे महसूस करने की कोशिश करते उसे चिढ़ाता रहता हूँ। क्योंकि फव्वारे में और मेरी प्यारी मौसम की बारिश में सिर्फ एक बात मिलती है, दोनों के साथ होता हूँ तो लोगों को मेरे आंसू नहीं दिखते। यही है मेरी जिंदगी की आशिकी, मेरा बेइंतहान इश्क, जो सबके पास है पर मैं उसे अपनी मानता हूँ। मैं और मेरी मौसम की बारिश, बाय डी एडवाणी।